गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, मैं सुनील स्वागत करता हूं आपका अपने यूट्यूब चैनल में। चलिए शुरू करते हैं 2 अप्रैल 2019 के करंट अफेयर। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और पास में बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा। आज का हमारा पहला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में कौन हाल ही में स्लोवाकिया की पहली महिला राष्ट्रपति बनी है। दोस्तों, बहुत ही ट्रेंडिंग में है ये क्वेश्चन कल से, और आने वाले किसी भी पेपर के लिए आपका ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट भी हो सकता है, तो बड़ा ध्यान से इसको याद कर लीजिएगा। अभी हाल ही में स्लोवाकिया की पहली महिला राष्ट्रपति बनी है जुजाना केपुतोवा, यानी कि इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन जो होगा वो बिल्कुल ठीक होगा। ये जो आपको फोटो में दिख रही है यही है जुजाना केपुतोवा, और यही अभी स्लोवाकिया की पहली महिला राष्ट्रपति उम्मीदवार बनी है। अच्छा, ये बनी है स्लोवाकिया की, तो ये मैप में देखिएगा आप लोग, ये यहाँ पे आपको दिख रहा है, ये स्लोवाकिया है। इसकी राजधानी है ब्रातिस्लावा और करेंसी है इसकी यूरो, और राष्ट्रपति तो ये बनी गई है जुजाना केपुतोवा। इतनी बात आपको याद रखनी है इस क्वेश्चन से। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में मियामी ओपन के फाइनल मुकाबले में किसने जॉन इस्नर को हराकर खिताब जीता है। तो अभी हाल ही में मियामी ओपन और का खिताब जीता है रोजर फेडरर ने, यानी कि इस क्वेश्चन का डी ऑप्शन जो है वो सही होगा। ये जो आपको फोटो में दिख रहे हैं यही है रोजर फेडरर, और इन्होंने ही अपना 101वां सिंगल्स खिताब जीता है मियामी ओपन का अपने करियर का, और ये 20 ग्रैंड स्लैम विजेता भी रह चुके हैं रोजर फेडरर। अगला क्वेश्चन है हमारा, हाल ही में किस अंतर्राष्ट्रीय संगठन ने माइंड द गैप स्टेट ऑफ एम्प्लॉयमेंट नामक रिपोर्ट जारी की है। तो अभी हाल ही में माइंड द गैप स्टेट ऑफ एम्प्लॉयमेंट नामक रिपोर्ट जारी की है ऑक्सफैम ने, यानी कि इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन जो होगा वो बिल्कुल ठीक होगा। अच्छा, ये रिपोर्ट में कहा गया है कि भारत श्रम बाजार में गुणवत्ता युक्त नौकरी की कमी तथा मजदूरी दर में बड़ी असमानता आम बात है। भारत में जो है गवर्नमेंट जॉब जो है वो थोड़ा एज अ परसेंटेज कम है, बट थोड़ा काम ज़्यादा है। मतलब कहने का है कि भारत में हार्ड वर्क ज़्यादा हो रहा है, स्मार्ट वर्क जो है वो थोड़ा कम हो रहा है। इस रिपोर्ट में बेसिकली इनका निचोड़ यही था कहने का। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस देश ने हाल ही में सुल्तान अजलान शाह कप हॉकी टूर्नामेंट जीत लिया है। तो सुल्तान अजलान शाह कप हॉकी टूर्नामेंट जीता है अभी हाल ही में दक्षिण कोरिया ने, यानी कि इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन जो है वो बिल्कुल ठीक होगा। ये जो टीम आपको दिख रही है यही है दक्षिण कोरिया की टीम, जिसने अभी हाल ही में सुल्तान अजलान शाह कप जीता है, और इन्होंने भारत को हरा के जीता है। फाइनल में प्लेंटी शूट आउट में भारत को 4-2 से पराजित किया है। और अगर हम बात करें भारत की, तो भारत सुल्तान अजलान शाह हॉकी कप को अब तक 5 बार जीत चुका है। अच्छा, बात आई है दक्षिण कोरिया की, तो मैप में देखते हैं, ये है दक्षिण कोरिया। देखो, एक तो है ऊपर उत्तर कोरिया, नीचे है दक्षिण कोरिया। दक्षिण कोरिया की राजधानी है सियोल, उत्तर कोरिया की राजधानी है प्योंगयांग। करेंसी दोनों की वॉन है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इसमें से ये बनता है कि दक्षिण कोरिया और उत्तर कोरिया के बीच की जो ये लाइन है इसको क्या कहा जाता है। इसको कहा जाता है 38 पैरेलल। ये बात आप याद रखिएगा, वेरी इंपॉर्टेंट हो सकती है आपके लिए। अगला क्वेश्चन है, पाकिस्तान ने निम्नलिखित में से किसे हाल ही में नया विदेश सचिव नियुक्त किया है। तो अभी हाल ही में भारत में पाकिस्तान के लिए एक नया विदेश सचिव नियुक्त हुआ है सोहेल महमूद, यानी कि इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन जो है वो सही होगा। ये जो आपको फोटो में दिख रहे हैं यही है सोहेल महमूद, और इन्हीं को अभी देश का नया विदेश सचिव नियुक्त किया गया है। महमूद को अगस्त 2017 में भारत में उच्चायुक्त नियुक्त किया गया था, और भारत भेजे जाने के समय वह तुर्की में राजदूत के रूप में कार्यरत थे। बात पाकिस्तान की है, तो मैप में देखिएगा, ये है पाकिस्तान। पाकिस्तान की राजधानी है इस्लामाबाद, यहाँ की करेंसी है पाकिस्तानी रुपया, और यहाँ के प्रधानमंत्री है इमरान खान। अच्छा, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन तो ये बनता है, भारत और पाकिस्तान की लाइन को क्या कहते हैं, रेड क्लिफ लाइन कहते हैं, ये याद रखिएगा। और पाकिस्तान को नहरों का देश भी कहते हैं। पाकिस्तान की लाइफ लाइन नदी है सिंधु नदी, ये जो आपको दिख रही है इसके बीचों बीच बहती है। बेसिकली हमारे इंडिया से भी होके आती है, ये मानसरोवर से निकलती है इस तरीके से, और ये पाकिस्तान के लगभग बीचों बीच बहती है। और यही वो नदी है जिसके ऊपर पुरानी सभ्यता बसी हुई थी, जिसे हम इंडस वैली सिविलाइजेशन भी कहते हैं, या सिंधु घाटी सभ्यता, हड़प्पा सभ्यता के नाम से जानी जाती है। और ये सिंधु नदी जो है कराची के पास अरब सागर में गिर जाती है।
अगला क्वेश्चन है हमारा, इसरो ने हाल ही में PSLV C45 से DRDO के किस सैटेलाइट सहित 28 विदेशी नैनो सैटेलाइट को सफलतापूर्वक लॉन्च किया है? तो उस सैटेलाइट का नाम है एमीसेट, यानी कि इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन जो है वो सही होगा बिल्कुल। अच्छा, इसमें इंपॉर्टेंट टर्म जो है हमारे लिए वो क्या है? DRDO और इसरो है। उससे पहले आपको इस एमीसेट के बारे में जानना है। इस एमीसेट सैटेलाइट को सेना की आंख कहा गया है और ये दुश्मन देशों को रडार का पता लगाने में मदद करेगा। अच्छा, इसमें बात है DRDO की, तो सबसे पहले DRDO के बारे में जानते हैं। DRDO एक तो इसकी फुल फॉर्म आपसे पूछी जा सकती है, डिफेंस रिसर्च डेवलपमेंट ऑर्गेनाइजेशन। इसकी स्थापना हुई थी 1958 में। भारत में DRDO डे मनाया जाता है 1 जनवरी को। ये मिसाइल्स लॉन्चिंग, मिसाइल बनाने का काम करता है DRDO बेसिकली। अग्नि है, ब्रह्मोस है, धनुष है, ये जितने भी आपने मिसाइलें सुनी हैं ये सब DRDO की ही देन है। और बात करें DRDO के हेड ऑफिस की तो नई दिल्ली में है और G सतीश रेड्डी जो है DRDO के वर्तमान अध्यक्ष है। अब इसरो पे आते हैं। इसरो की फुल फॉर्म है इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन। और अगर हम बात करें इसरो के हेड ऑफिस की तो वो है बेंगलुरु में। अगर हम बात करें इसरो की स्थापना कब हुई थी तो 15 अगस्त को स्थापना हुई थी। 15 अगस्त 1969 को स्थापना की थी विक्रम अम्बलाल साराभाई ने। किसने? विक्रम अम्बलाल साराभाई ने। वर्तमान में इसरो के जो अध्यक्ष हैं उनका नाम है डॉक्टर के सिवन। तो इतना आपको याद रखना है इसरो से, ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन। अगला क्वेश्चन है हमारा, हादसे और आप हुदरी नामक आत्मकथा की लेखिका का नाम क्या है जिनका हाल ही में निधन हो गया है? तो इनके लेखिका का नाम है रमणिका गुप्ता, यानी कि इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन जो है वो सही है। ये जो आपको फोटो में दिख रही है यही है रमणिका गुप्ता और इनका ये फेमस एक नॉवल रहा है आप हुदरी, जिनके लिए इनको काफ़ी सारे अवार्ड में मिल चुके थे। ये 89 ईयर की थी और इनका निधन हो गया है अभी हाल ही में। सामाजिक कार्यकर्ता के रूप में जानी जाती थी और प्रसिद्ध हिंदी साहित्यकार के रूप में भी। अगला क्वेश्चन है हमारा, राजस्थान दिवस कब मनाया जाता है? तो हर साल जो राजस्थान दिवस मनाया जाता है वो है 30 मार्च को, यानी कि इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन जो होगा वो बिल्कुल ठीक होगा, सी ऑप्शन। अच्छा, बात राजस्थान की हुई है तो ये मैप में देखिएगा आप, राजस्थान की राजधानी है जयपुर। जयपुर को हम पिंक सिटी भी कहते हैं। देखो, राजस्थान में 3 टाइप की सिटी है, एक पिंक सिटी जयपुर है, सन सिटी जोधपुर है और वाइट सिटी उदयपुर है। ये तीनों आपको याद रहनी चाहिए। यहाँ के मुख्यमंत्री है अशोक गहलोत और यहाँ के राज्यपाल है कल्याण सिंह। उप मुख्यमंत्री है राजस्थान के सचिन पायलट। जब भी राजस्थान की बात आए तो आप याद रखिएगा सांबर झील पड़ती है एक राजस्थान में जो कि है जयपुर में। बाकी रणथंबोर, केवलादेव, ये नेशनल पार्क जो है और घूमर डांस है ये राजस्थान का ही है। और राजस्थान की स्थापना हुई थी 30 मार्च 1949 को। इस राज्य का गठन हुआ था और इसे पहले राजपूताना नाम से जाना जाता था और बाद में दिन प्रतिदिन इसका नाम बदल के और राजस्थान के रूप में उभरा है ये। अगला क्वेश्चन है हमारा, आरबीआई का 84वां स्थापना दिवस कब मनाया गया? तो वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आरबीआई की 84वां स्थापना दिवस मनाया गया था 1 अप्रैल को। 1 अप्रैल 1935 को हुई है आरबीआई की स्थापना। 1949 को हुआ है आरबीआई का राष्ट्रीयकरण। और अभी बात करें आरबीआई के 25वें गवर्नर है शक्तिकांत दास। तो इतनी बात हमें याद रखनी है। आरबीआई से बैंकों का बाप भी कहा जाता है। ये थोड़ा आपको दिख रहा होगा, सभी बैंक इसी से ही कंट्रोल्ड होते हैं। और आरबीआई की फुल फॉर्म है रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया, हेड ऑफिस है मुंबई में। अगला क्वेश्चन है, द इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया अपॉइंटेड कुमार विश्वजे एज इंटेलिजेंस चीफ फॉर विच स्टेट? अभी हाल ही में इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया ने किस राज्य में खुफिया विभाग के रूप में कुमार विश्वजे को नियुक्त किया है? तो कुमार विश्वजे को नियुक्त किया है आंध्र प्रदेश में, यानी कि इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन जो है वो सही होगा। अच्छा, इनको नियुक्त क्यों किया गया है? ताकि वहाँ की सारी डिटेल जो है निकाली जा सके और कोई फर्जी में कोई वोट डल रहा है या कोई इलेक्शन कोई अधिकारी है, बहुत सारे डिपार्टमेंट होते हैं, कई लेवल पे होते हैं। कोई कल को क्या होता है, इलेक्शन का रिजल्ट आने के बाद में ये कयास लगाए जाते हैं कि उसने ईवीएम में गड़बड़ी की थी, उसने वो किया था, उस अधिकारी ने पैसे लिए थे। तो इन सभी बातों को पहले से ही दूर करने के लिए ऐसे ऐसे अधिकारियों की नियुक्ति की जा रही है। इस बार का लोकसभा इलेक्शन जो है वो थोड़ा टेक्निकली काफ़ी अच्छा होने वाला है।
और ये जो कुमार विश्वजीत हैं ये 1994 बैच के IPS अधिकारी रह चुके हैं ये, और इससे पहले ये आंध्र प्रदेश राज्य स्तरीय पुलिस भर्ती बोर्ड के अध्यक्ष हैं ये, और अब ये तुरंत प्रभाव से इंटेलिजेंस चीफ का पदभार संभालेंगे आंध्र प्रदेश में। बात आंध्र प्रदेश की हुई है तो मैप में देखिएगा ये है आंध्र प्रदेश। इसकी राजधानी वर्तमान तो हैदराबाद है, बट आने वाले समय में 2 जून 2024 को अमरावती बन जाएगी। इसके मुख्यमंत्री है N चंद्रबाबू नायडू, राज्यपाल हैं ESL नरसिम्हा राव। जब भी बात आंध्र प्रदेश की आए तो आपको एक क्वेश्चन हमेशा याद रहना चाहिए, भारत का 25वां हाई कोर्ट जो कि 1 जनवरी 2019 को बना है वो भी आंध्र प्रदेश में ही बना है, अमरावती में। आंध्र प्रदेश भाषा के आधार पर गठित होने वाला भारत का पहला राज्य था 1956 में। आंध्र प्रदेश को एशिया की अंडों की टोकरी कहा जाता है, याद रखिएगा। भारत की अंडों की टोकरी हैदराबाद है, और ईज ऑफ डूइंग बिजनेस में आंध्र प्रदेश भी नंबर 1 है। इतना हमें याद रखना है इस क्वेश्चन से। अच्छा, आप बताइएगा मुझे भारत का सबसे गहरा बंदरगाह है उसका नाम क्या है और वो किस राज्य में है, कमेंट में लिख के बताइएगा। अगला क्वेश्चन है, किस राज्य ने सभी मतदान केंद्रों पर ब्रेल सक्षम बैलेट पेपर पेश किए हैं? तो ब्रेल सक्षम बैलेट पेपर पहली बार मेघालय ने पेश किए हैं, यानी कि इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन जो है वो सही है। अच्छा, ये है क्या? ब्रेल सक्षम बैलेट पेपर है क्या? ये EVM पर चिपकाए गए बैलेट पेपर में ब्रेल वर्णमाला में उम्मीदवारों के नाम और प्रतीक होंगे इसमें, जिससे इस कदम से 800 से अधिक नेत्रहीन मतदाताओं को गुप्त मतदान द्वारा मतदान की सुविधा होगी। आप देखते होंगे अंधे होते हैं बेचारे, उनको तो कोई भी वोट कहते हैं चलो भाई आम आदमी पार्टी को वोट डाल देना है, वो जिनको भी कहते हैं BJP है, कांग्रेस है, किसी भी पार्टी को वोट डालने को कहते हैं, और उनके खिलाफ भी डाला जा सकता है। तो अब ब्रेल लिपि से, ब्रेल लिपि आप जानते होंगे, उस तरीके से वो अपने खुद फिल करेंगे कैंडिडेट का नाम, उनका सिंबल पार्टी का, और खुद अपना वोट डाल सकते हैं। ये काम पहल शुरू किया मेघालय ने। आप मुझे कमेंट में ये भी लिख के बताइए कि ब्रेल लिपि दिवस कब मनाया जाता है। ठीक है, बात मेघालय की करें हम लोग तो ये मैप में देखिएगा आप, मेघालय की राजधानी है शिलोंग, यहाँ के मुख्यमंत्री है कॉनरॉड संगमा, और यहाँ के राज्यपाल है तथागत राय। मेघालय में एक स्थान पड़ता है आपका जिसका नाम है मानसिनराम, जहाँ पे दुनिया में सबसे ज़्यादा बारिश होती है, ये भी याद रखिएगा आप लोग। और गारो खासी जयंतियाँ, ये पहाड़ियाँ भी मेघालय में ही है। अगला क्वेश्चन है, रियर एडमिरल सूरज बेरी को फ्लैग ऑफिसर कमांडिंग ईस्टर्न फ्लीट के रूप में नामित किया गया है। यही है सूरज बेरी, और इन्हीं को नियुक्त किया गया है कमांडिंग ईस्टर्न फ्लीट ऑफिसर के रूप में नियुक्त किया गया है। बात करें हम लोग नेवी की, तो हमारे वर्तमान में नेवी के अध्यक्ष हैं मिस्टर सुनील लांबा, बट आगे आने वाले टाइम पे यानी कि 30 मई के बाद में नया पदभार संभाल लेंगे एडमिरल करमवीर सिंह। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो सकता है आप लोगों के लिए। तो इतने ही थे दोस्तों आज के करंट अफेयर। ये वीडियो कैसा लगा आपको मुझे कमेंट में लिख के जरूर बताइएगा। चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा, पास में बेल आइकन को भी प्रेस कीजिएगा। वीडियो पसंद आई है तो वीडियो लाइक करना बिल्कुल ना भूलिएगा। बहुत जल्द मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक्स फॉर वॉचिंग दोस्तों।